बताओ हमारी लड़की शादी करने वाली है तो कहाँ जाएंगे जी, तो अपना तो गुजारा हो नहीं रहा है 300 रुपये दिहाड़ी में, तो क्या प्लाट खरीदेंगे क्या मकान? ये मकान है, ये प्लाट है, ये आपके खाली कर दो, वो तो आपका यहाँ से जो जितना भी सामान है नीचे दब के मर जाएंगे, बच्चे को भी छोड़ेंगे यहाँ से, आपके बच्चे बच्चे क्या आपको भी छोड़ेंगे। भी 15 दिन के ऑर्डर आए हुए ने, जिंदा ला दो, सामान भी रख लेंगे ते मकान भी थोड़ा असी खोलेंगे, थोड़े बच्चे भी जाते ने बाहर ਤਾਂ ਵੀ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਰੋਣਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਸਰ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਬੱਚੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਲੈ ਕੇ। ਦੂਸਰਾ ਹਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਯਹਾਂ ਸੇ ਭਾਗ ਜਾ, ਨਹੀਂ ਭਾਗੇਗੀ ਔਰ ਆਪਣਾ ਕੇਸ ਉਠਾ ਲੈ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਤੇਰੇ ਕੋ ਆਗ ਲਗਾ ਦੂੰਗਾ, ਮੈਂ ਬੀਜੇਪੀ ਕਾ ਆਦਮੀ ਹੂੰ। ਹਰਿਆਣਾ ਕੇ ਚਿੱਲੇਵਾਲਾ ਮੇਂ ਹਮ ਮੌਜੂਦ ਹੈਂ, ਜਹਾਂ ਇੱਕ ਹੈਰਾਨ ਕਰ ਦੇਣੇ ਵਾਲੀ ਖਬਰ ਹਮ ਲੋਗੋ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ। ਕਿਆ ਹੈ ਪੂਰਾ ਮਾਮਲਾ, ਪੀੜਿਤ ਮਹਿਲਾਏਂ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਉਨ੍ਹੀਂ ਸੇ ਜਾਣੇਂਗੇ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਕੀ ਦਬੰਗਈ ਕਾ ਮੰਜ਼ਰ ਜੋ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਹੈ, ਉਸਕੇ ਬਾਰੇ ਮੇਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਕੀ ਧਮਕੀ ਔਰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਉਨਕੇ ਪਰਿਵਾਰ ਕੋ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕੀਆ ਜਾ ਰਹਾ। ਮੈਂ ਆਂਟੀ ਆਪਕਾ ਨਾਮ ਜਾਨਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ। ਬਸੰਤੀ ਦੇਵੀ ਜੀ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਆਪ ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਧਮਕੀ ਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਕਿਆ ਪੂਰਾ ਮਾਮਲਾ ਹੈ? ਸਾਡੇ ਕੰਧਾਂ 'ਚ ਲੱਤ ਮਾਰਦੇ ਹੈ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਬਾਹਰ ਕੱਢਦੇ ਨੇ। ਹਾਂਜੀ ਜੀ, ਕੌਣ ਲੋਕ ਆਪ ਲੋਕ ਕੋ ਲਗਾਤਾਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ? ਇਹ ਬਿਲਾਸਪੁਰੀ ਹੈ ਜੀ। ਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ ਆਪਕਾ ਆਂਟੀ ਨਾਮ ਜਾਨਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ। ਕੁਲਦੀਪ ਕੌਰ ਜੀ। ਜੀ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਕੀ ਧਮਕੀ ਆਪ ਲੋਗੋਂ ਕੋ ਲਗਾਤਾਰ ਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕੀਆ ਜਾ ਰਹਾ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਇੱਥੋਂ ਨਿਕਲ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵਗ ਜਾਓ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਰਾਮ ਦੁਲਾਰੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਗਏ ਹੈਗੇ, ਕਦੇ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਅਤੇ ਐਂ ਸਾਨੂੰ ਧਮਕੀਆਂ ਮਾਰਦੇ ਨੇਗੇ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਜੇ ਸੈਨ ਸਰਪੰਚ ਕੋਲ ਸੈਨ ਕਰਾਉਣ ਜਾਂਦੇ ਸਾਡੇ ਸੈਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਗੇ। ये कौन लोग हैं जो धमकी? ये बिलासपुरी है जी। ये बिलासपुर के हैं? हाँ जी जी, गांव के। मैं आपका नाम जानना चाहूंगा। परमजीत कौर जी, किस तरीके से धमकी मिल रही है, क्योंकि बाहर जाते होंगे तो एक डर महिलाएं हैं वो रहता होगा, किस तरीके से डर के खौफ में आप लोग जीने के लिए मजबूर है? ਸਾਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ 15 ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਨੋਟਿਸ ਹੈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਮਾਨ ਚੱਕ ਲਓ ਆਪਦਾ, ਵੀ ਸਰਪੰਚ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਗੱਲਾਂ। ਵੋ ਕਿਉਂ ਐਸਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਆਪ ਲੋਗੋਂ ਕੇ ਸਾਥ ਮੇਂ? ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਮਾਨ ਨਹੀਂ ਚੱਕੋਗੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਸਮਾਨ ਤੋੜ ਦਾਂਗੇ। ਜੀ, ਆਪਕਾ ਨਾਮ ਜਾਨਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਆਂਟੀ ਮੈਂ। ਕਮਲੇਸ਼ ਹੈ ਜੀ। ਜੀ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਕਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਔਰ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਆਪਕੋ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕੀਆ ਜਾ ਰਹਾ ਹੈ? ਜੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ ਜੀ, ਔਰ ਕਿਹੜੇ ਵੀ 15 ਦਿਨ 'ਚ ਸਮਾਨ ਆਪਗਾ ਚੱਕ ਲਓ, ਤੋੜੀ ਫੋੜ ਹੋ ਜਾਏਗੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉੱਠ ਜਾਏਗੇ, ਕੋਈ ਪਲਾਟ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਹਮ ਕਹਾਂ ਪਰ ਜਾਈਏ, ਛੋ ਆਪਣੇ ਜਵਾਨ ਮੁਠਿਆਰ ਜਵਾਕ ਹੈ ਜੀ, ਹਮ ਨਾ ਪਲਾਟ ਦੇਤਾ ਜਾਵੇ। ਹਾਂਜੀ, आपका नाम जानना चाहूंगा। पूजा सर जी, किस तरीके से आप लोगों को मजबूर किया जा रहा है भगाने के लिए, क्योंकि आपका हंसता खेलता परिवार है और वो छोड़ने के लिए मजबूर कर रहे हैं, क्यों ऐसा कर रहे हैं वो लोग? जी ये तो कह रहे हैं भी पंचायती जगह है, इसको छोड़ो जी, ये यहाँ पर हम रहेंगे, आप यहाँ से जाओ। कौन लोग कह रहे हैं? ये गांव वाले कह रहे हैं। ये गांव के लोग कौन जी? हम तो इतनी बड़ी बड़ी लड़कियां हैं जी, हम कहाँ जाएंगे जी, आप ही बताओ। जी मेरा नाम राम दुलारी है जी, मैं गांव चिल्लेवाल से हूँ, कई दिनों से मेरे से दंगा कर रखे है, पहले मेरे से कर रखे था, अब इनको कहते हैं भी तुम राम दुलारी के साथ चले ना तो तुम्हारे साथ भी ऐसे करेंगे जैसे राम दुलारी के साथ किया जी, वो मेरे पीछे ऐसे पड़ जाते हैं जैसे कोई ना किसी गलत आदमी को मारने के लिए पड़ते होते हैं, मेरे पास पीछे भाग जाते हैं, कई कुछ करते हैं, बहुत दुखी कर देते हैं मेरे को, अब इनको करने लग गया जी, नोटिस हमारे 6 आगे जी, मैंने कोर्ट की स्टे भी ले ली है, ऑर्डर कॉपी दे दे, मेरे को बढ़ने नहीं दे रही इस गांव में जी, इतना परेशान कर रहे हैं बहुत ज़्यादा जी, और अब हम क्या कर सकते हैं जी, हम धरना लगा देंगे, बैठे सड़कों पर उतरे आएंगे, हमारे छोटे छोटे बच्चे जी उनको कहाँ लेके जाएंगे जी अब। मैडी नाम जानना चाहूँ। मेरा नाम जसविंदर कौर है, 60 साल चो सर उरे रह रहे हैं, ਅਤੇ ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਚੱਕੋ ਸਮਾਨ ਅਤੇ ਜਾਓ, ਇਹ BBM ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਪਤਾ ਸੀ ਵੀ BBM ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ, ਇਹ ਮਕਾਨ ਪਾਏ ਨੇ ਖੂਨ ਪਸੀਨੇ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦੇ ਨਾਲ, ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕਹਾਂ ਜਾਵਾਂਗੇ? 60 ਸਾਲ ਸੇ ਆਪ ਲੋਕ ਯਹਾਂ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹੈਂ, ਕੌਣ ਲੋਕ ਆਪਕੋ ਯਹਾਂ ਸੇ ਜਾਣੇ ਕੇ ਲੀਏ ਮਜਬੂਰ? ਬਿਲਾਸਪੁਰੀ ਹੈ ਸਰ। ਬਿਲਾਸ, ਵੋ ਕਿਸੀ ਪਾਰਟੀ ਸੇ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਤੇ ਹੈਂ ਯਾ? ਹਾਂ, ਇਹ ਵੋਟਾਂ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਸੀ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਬਾਤ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਤੱਕ ਆ ਗਏ, ਤੂੜੀ ਚੱਕ ਲਓ, ਤੂੜੀ ਵੀ ਚੱਕ ਲਈ, ਇੱਧਰ ਜਗ੍ਹਾ ਖਾਲੀ ਸੀ, ਗਰਾਊਂਡ ਸਾਰੇ ਅਗਾਂਹ ਹੀ ਤੂੜੀ ਬਣਦਾ ਸੀ, ਉਸ ਤੂੜੀ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਰੇ ਤੱਕ ਇਹ ਪਹੁੰਚ ਗਏ। ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਸੇ ਆਪ ਲੋਕੋਂ ਕੋ ਡਰ ਕੇ ਮਾਹੌਲ ਮੇਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪ ਲੋਕ ਬਾਹਰ ਕਾਮ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲਈ ਜਾਤੀ ਹੋਂਗੀ, ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਕੀ ਧਮਕੀ ਜਾਂ ਟੌਰਚਰ ਆਪਕੋ ਕਹੀ? ਧਮਕੀ ਇਹੀ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਸਰ ਵੀ 15 ਦਿਨਾਂ ਕੇ ਔਡਰ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਜਿੰਦਾ ਲਾ ਦਿਓ, ਸਮਾਨ ਵੀ ਰੱਖ ਲਾਂਗੇ ਅਤੇ ਮਕਾਨ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਅਸੀਂ ਖੋਲ੍ਹਾਂਗੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਬਾਹਰ,
तो भी फिर उन्होंने भी रोना हो जाता सर कितने जावे असी बच्चे छोटे छोटे लेके सर। मैं नाम जानना चाहूँ। मेरा नाम मनजीत कौर है जी। किस तरीके से आप लोगों के ऊपर दबाव बनाया जा रहा है और वो कौन लोग हैं जो आप लोगों को इस तरीके से परेशान कर रहे हैं? यही है जी, गांव वाले यही कह रहे हैं भी ये मकान खाली कर दो, हम यहाँ पर कुछ भी ग्राउंड वगैरह बनाएंगे तो आप कहीं पर भी सामान आपका ले जाओ, इस तरीके से धमकी दे रहे हैं जी। तो आप लोगों ने कहीं अर्जी भी लगाई है? क्योंकि पहले जैसा आंटी ने बताया कि उन तक मामला था, अब पूरे परिवारों को और जो बस्ती में रह रहे हैं। हाँ जी, हाँ जी, सभी बस्ती वालों को परेशान कर रहे हैं, सभी बस्ती वालों को कह रहे हैं भी मकान खाली कर दो और सामान चक लो, यहाँ पर जिंदा लगाएंगे और आप कहीं पर भी जा सकते हो। अर्जी कहाँ कहाँ लगाई आंटी आपने? एसडीएम दे सर, पहली बार जो नोटिस आया एसडीएम दे भी लगाई है अर्जी, वो भी कभी उठना पड़ेगा। फिर डीसी दे भी लगाई अर्जी, वो भी कहंदा भी उठना पड़ेगा। फिर बराले के साथ गए भी, चलो कहता भी एक दो भैन भाइयों ने बाहरों भी चलो तुसी मंत्री है मौके दा, चलो थोड़ी बात सुनूंगा। उसने भी कुछ गल नहीं सुनी। सरपंच कोले जाने वो भी नहीं सुनता, कोई भी नहीं सुनता सर साडी दा। कितने महीनों से ये लगातार मामला परेशान कर? 3 साल च हो रहा सर लगातार। हाँ, कदे तो इधर कढ़ा देंदे ने नोटिस फतेहाबाद, कदे टवाणा, हुण इधर लुधियाना नंगल डैम तो कहंदे ने सर जी हमें कोई प्लाट दे दो, हम यहाँ से चले जाएंगे। वो भी नहीं करते है भी, प्लाट भी नहीं देते है और ना ही सरकार कोई मदद दे रही है। हम तो सरकार से भी मदद मांगने के लिए फतेहाबाद भी गए, यहाँ टवाने भी गए और बराले के पास भी गए, किसी ने हमारी सुनवाई नहीं की। इस सिलसिले में आप लोग मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर के पास में कोई? हाँ जी, CM विंडो से दरखास्त पहुंचाई सी सर, उन्होंने कोई सानू जवाब नहीं। वो पता की बोलते सानू, आखे ऐसे ऐसे प्लाट नहीं मंगया करते CM विंडो ते, वो तो किसी दे लिए भी किसी दी वो करनी हो शिकायत, ता वो मैडम बोली भी शिकायत करने दे वास्ते भी ता CM विंडो ते दरखास्त लाई जाती, आखे प्लाटा की मंग नहीं करी जाती हैगी। होर दस सर कितने जावे सी? मैं डी आपका नाम जानना चाहूँगा, किस तरीके से आप लोगों को परेशान किया जा रहा है? जसवंत कर रहे हैं। क्यों आप लोगों के साथ ये जुल्म और ज्यादती की जा रही है? मेरे जी पेके आए, मेरा इतों का जन्म है, 70 साल तो 70 साल की उम्र मेरी हो गई। 70 साल से आप यहाँ हैं? हाँ। और 70 साल के बाद आप लोगों को परेशान किया जाता है? परेशान जी शुरू तो कर दे, असी बचपन तो जो असी रहने उदों के मतलब ये पिंड बेकार है, मतलब सारे एकता करते भी साढ़े दबके रहन, नीमा झाकण, असी नीमा अज तिकर झाके नहीं, परेशान करते जे हूँ खेतों में जाइए। हूँ गरीब ने तो बाहरों कमा के खाना, घरों तो अंदर तो खा नहीं आप सकते। आप 70 साल से यहाँ पर हैं बता रही हैं, तो क्या माहौल पहले था और अब क्या माहौल है मौजूदा हालात को अगर देखती हैं? हालात तो बिगड़ी जाता जी, बिगड़ ऐसे रहा। हुण पहला तो कोई माड़ी मोटी किसी की शर्म करता सी, कोई किसी ते सैन कर दिंदा सी कागज़ ते, पहला तो मतलब माहौल भी होर सी, सीधे साधे सी, दफ्तर च भी काम हो जाते। कि अजक माड़ा जहा कुछ कराना हो सैन तो वगैरह नहीं कुछ होंगे। हूँ बच्चे ये पढ़ रहे हैं, भतीजे भतीजियाँ पढ़ रहे हैं, कोई भी किसी तंगी तकलीफ है, कोई बीमार भी हो जाए तो भी अपन सैन कराने पेंदे न, ये किसी को सैन नहीं करके देंगे, परेशान कर रहे हैं। तो पीड़ित परिवार की महिलाएं हमारे साथ मौजूद थीं, जिन्होंने अपना दर्द बयां करा कि किस तरीके से खौफ के माहौल में जीने को मजबूर हो चले हैं ये लोग, जहां 60-70 साल से अपनी ज़िंदगी बिता दी, अब कुछ वोटों के चलते उन्हें मजबूर किया जा रहा है कि आपने वोट नहीं दिया तो आपको रहने का भी यहां अधिकार नहीं है। ये दाग दाग उजाला, ये शब गजीदा सहर, वो इंतज़ार था जिसका, ये वो सहर तो नहीं, ये वो सहर तो नहीं जिसकी आरजू लेकर चले थे यार के मिल जाएगी कहीं ना कहीं। मुल्क को आज़ाद हुए 70 साल गुजर चुके हैं, इस बीच हमने बहुत कुछ खोया और बहुत कुछ पाया। आज मुल्क के हालात तेजी से बदल रहे हैं, इन बदलते हुए हालात पर नजर रखने के लिए देखते रहिए सियासतनामा पल पल न्यूज पर। मैंने सुना आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सच है क्या? हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करिए और साइड में जो घंटी दी गई है ना उसे भी झट से दबा दीजिए। जानते हैं क्यों? क्योंकि हम
आपकी आवाज को उठा रहे हैं और लगातार आपके मुद्दों पर उन लोगों से सवाल पूछ रहे हैं जो सत्ता की गुलामी करने पर मजबूर हैं। तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में दी गई डोरबेल को दबाएं।